सबके घर में तुलसी है, श्यामा तुलसी, रामा तुलसी, और सबके घर में रहती है अदरक। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े कर ले, थोड़ा अदरक और थोड़ा इसके अंदर तुलसी, ये डाल दी और ये पानी में पक करके जबरदस्त तैयार हो जाता है। तो तुलसी और अदरक, थोड़ा सा 1-2 काली मिर्च डाल दी और 1-2 लौंग, इससे भी बहुत अच्छा हो जाता है इसका टेस्ट भी। और सर्दी जुकाम कफ कोल्ड के लिए, अक्सर लोगों के गले खराब है, दिल्ली वालों के लिए तो ये परम औषधि है। जो ये हनी थोड़ा मिला लिया करें और इसको फिर पी लिया करें। पीने से ना गला एकदम खुल जाता है, टनाटन, गला अंदर तक पूरा क्लीन हो गया है।